जब भी सर्दी का मौसम आता है या फिर जब भी मौसम परिवर्तित होता है तो ऐसे में जो है किसी को भी सर्दी जुकाम या खांसी हो सकता है। तो दोस्तों हम लोग जो है कुछ न कुछ कफ सिरप का उपयोग करते हैं। दोस्तों आज हम लोग इसी कफ सिरप के बारे में बात करेंगे कि यह कफ सिरप जो है कैसे जो है सूखी खांसी के इलाज में इसका इस्तेमाल किया जाता है और यह बहती नाक, आंखों से पानी आना, छींक आना या फिर गले में इरिटेशन होता है तो यह कैसे राहत देती है। दोस्तों आप देख सकते हैं दोनों की एमआरपी पहले बात बता दें, लगभग सेम है। फेंसिडिल की एमआरपी जो है 127 रुपये है और एक्सट्रोफ डीएक्स की एमआरपी जो है 128 रुपये है। साल्ट कंपोजिशन में कोई भी सिरप लेते हैं, किसी भी कंपनी का, किसी भी ब्रांड नेम से लेते हैं दोस्तों, तो उसकी एमआरपी जो है ज़्यादा या कम हो सकती है, जिसको आप अपने सुविधा अनुसार खरीद सकते हैं। टाइप की सिरप का इस्तेमाल जो है सूखी खांसी के लिए किया जाता है। इसमें जो डेक्स्ट्रोमेथासोन है दोस्तों, मस्तिष्क में खांसी केंद्र की गतिविधि को कम करता है जो व्यक्ति में खांसी लाता है। डेक्स्ट्रोमेथासोन एंटी ट्यूशू नामक दवाओं की श्रेणी से संबंध रखता है। यह मस्तिष्क के भाग में खांसी पैदा करने वाली गतिविधि को कम करता है। इस सिरप में जो साल्ट कंपोजिशन क्लोरफेनेरामाइन है, यह जो है साइनस दबाव, साइनस कंजेशन जो है, अगर आपको सांस लेने में बहुत दिक्कत हो रही है, बहती नाक से पानी गिर रहा है या फिर आंखों से पानी है, नाक में खुजली हो रही है या फिर श्वसन संक्रमण है या फिर फीवर एलर्जी के कारण छींकने के लक्षणों से जो है राहत करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा का उपयोग आपको जो है या इस साल्ट कंपोजिशन किसी भी दवा का उपयोग आपको स्वयं से बिल्कुल नहीं करना है, डॉक्टर की सलाह से ही करना है। दोस्तों आपको बता देते हैं कि यह जो दोनों कफ सिरप है, एक सिप्ला कंपनी की, एक एबॉट कंपनी की, यह दोनों जेनरिक कफ सिरप है। दोस्तों आपको बता दें कि यह किसी बड़े निजी अस्पताल में या फिर बड़े मेडिकल स्टोर पे आपको अवेलेबल नहीं मिल पाएगा, शायद ही कहीं कहीं मिल जाए। लेकिन दोस्तों आप जब किसी जो है शहर की कॉलोनियों में या फिर गांव के जो मेडिकल स्टोर होते हैं, छोटे छोटे बाज़ारों में होते हैं, वहाँ पे ये चीज़ बहुत आसानी से मिल जाता है। क्योंकि देखिए जब या फिर जो है जो जनरल प्रैक्टिशनर डॉक्टर होते हैं, वो जो अपनी प्रैक्टिस करते हैं दोस्तों, तो आपसे फ़ीस नहीं लेते हैं। तो यह जो है इस पे जो अपना मुनाफा कमाते हैं, वो अपना आपसे जो है एमआरपी पे ही पैसा लेते हैं। जबकि यह दवा जो है आपको कहीं पे भी किसी मार्केट में आपको जो है कम से कम 70 से 80% डिस्काउंट पे मिलना चाहिए। अगर इसकी एमआरपी 127 रुपये है तो यह दवा आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है 25-30 रुपये में मिल जानी चाहिए। लेकिन जो है आपको जानकारी नहीं होता है जेनरिक दवा के बारे में, आप पहचान नहीं पाते हो या कह सकते हैं कि इसके रैपर पे कहीं नहीं लिखा होता है कि यह एक जेनरिक दवा है। इस वजह से डॉक्टर या मेडिकल स्टोर वाले जब इस दवा को जो है सब्स्टिट्यूट करते हैं, आपको देते हैं, तो जो है आपसे पूरा फुल एमआरपी पे पैसा ले लेते हैं। तो दोस्तों अगर इस दवा को आप जानना चाहते हैं कि कैसे पहचानें, तो आपको बता देते हैं एक छोटा सा उपाय। आप जब भी ऑनलाइन ऐप पर जाएंगे, एक 1mg ऐप और एक जो है ट्रूमेड ऐप, दोनों पर जाइए। अगर 1mg ऐप पर इस दोनों दवा को आप सर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको 15% या 20% का ही डिस्काउंट मिल पाएगा। बहुत सारे ऑनलाइन ऐप है, कहीं भी सर्च करिए, लेकिन वहाँ पे 15-20% यानी वो भी आपसे जो है एमआरपी पे ज़्यादा डिस्काउंट नहीं दे रहे हैं। और जो आपको ट्रूमेड ऐप होता है दोस्तों, वहाँ जाएंगे तो यह दवा आपको जो है कम से कम 50% डिस्काउंट पे बड़े आराम से मिल जाता है। देखिए दोस्तों, क्योंकि वह जो ऑनलाइन ऐप ट्रूमेड है, वहाँ भी आपको 50% ठीक है, आपको थोड़ा राहत दे रहे हैं, आधा कम से राहत मिल रहा है। लेकिन और ऐप वाले आपको 15 से 20% ही देते हैं। अगर कोई ब्रांडेड दवा है दोस्तों, किसी भी ब्रांडेड दवा को आप सर्च करेंगे 1mg या फिर ट्रूमेड पे, तो आपको 1mg पे भी 15-20% में, ट्रूमेड पे आप ब्रांडेड दवा है तो वहाँ पे आपको वही 15 या 20% या 8% ऐसे ही डिस्काउंट मिल सकता है। लेकिन अगर कोई जेनरिक दवा है दोस्तों, तो ट्रूमेड पे आपको वहाँ पे 50% डिस्काउंट बड़े आसानी से मिल जाता है। तो दोस्तों आप किसी भी जेनरिक दवा को ट्रूमेड पे सर्च करें, वहाँ आपको 50% डिस्काउंट मिलता है, समझिए जेनरिक दवा है। अगर आपको वीडियो अच्छा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब।